जवान का। ये वायरिंग साइड का नहीं है ना? वायरिंग सेट का ही है ये देखो। अच्छा वो वाला जवान वाला। जीवन वाला, ओके। ये कल हमारे पास आए थे, ये बोले थे कि चेक करने में, बोला मैं अभी तो नहीं करूँगा। लगा चोट? आराम से करो। इसका पूरा वायर टूटा हुआ था ना इसका? हाँ पूरा टूटा हुआ। सही है, अभी नया कनेक्टर लगा देंगे ना हम लोग। न्यू कनेक्टर सारा ये सिम जाओ जो ना खाटी वाला किलो ना। तो भाई काम कर दो। साइड टेप मार लो। न्यू कनेक्टर फिटेड हो गया ना? है कि नहीं? हाँ सही बात। 1000 कोई नहीं देगा। इन सबको टेप मारना पड़ेगा। केबल टे नहीं है? केबल टे नहीं। केबल टे मार देते ना, टेप मार देते उसको अंदर, और अंदर करके मार दो इसको, वायर को अंदर कर दो थोड़ा। टेप उतरा मारी दो मैंने बेल सिल्लो मैंने वायर जिला पाया ना ऊपर तो ये बेल सिल के लग गए। पहले कॉर्ड एक्टिव था क्या? हाँ